ये महिंद्रा की KUV 100 है। इसका राइट साइड के व्हील में नॉइज़ आ रहा है, तो अभी इसको देखेंगे रैंप पे उठा के कि क्या नॉइज़ आ रहा है। गाड़ी रैंप पे उठाए, इसका प्रॉब्लम जो है, जो नॉइज़ आ रहा था वो आ रहा है ये बॉल जॉइंट से। ये देखो, लोअर आर्म के बॉल जॉइंट से आवाज़ आ रहा है। तो अभी इसको खोलेंगे और नया डाल देंगे। ये अभी पुराना लोरम बाहर निकाल दिया है हमने। इसका बॉल जॉइंट पूरा ख़राब हो गया, तो इसका बॉल जॉइंट अलग से नहीं मिलता, इसके लिए पूरा लोरा में डालना पड़ेगा। ये अभी नया लोराम लेके आए, अभी इसको गाड़ी पे फिट कर देंगे।